So next is question number 7. What is the specific function of cardiac muscle? So what you will write? Cardiac muscles are involuntary muscles which show characteristics of both smooth and striated muscles. These muscles occur in the walls of the heart. Very, very important. And now we'll see the functions of cardiac muscle. That is first point. Cardiac muscles contract and relax rapidly, rhythmically and tirelessly throughout life. They contract endlessly from early embryonic stage and death. Second point, the contraction and relaxation of heart muscles help to pump and distribute blood to various parts of the body. So as you can see in the first line, it is written that cardiac muscles are involuntary muscle. So what do you understand by the term involuntary? Any muscle which is involuntary is called so because you cannot control the movement of those muscles. Jaise aapko yahan pe kya example diya hua hai, one very important involuntary muscle is your heart, which keeps beating all day and night. So I hope ye aapko jo term hai wo clear ho gaya hoga. So cardiac muscle ka specific function kya hota hai? Jo cardiac muscle hai, it facilitates contraction and relaxation of heart. And इससे क्या result होता है? It results in the pumping action of the heart. जैसा आपको देखो last line पे लिखा हुआ है, the contraction and relaxation of heart muscles help to pump and distribute करता है blood को to various parts of the body. So next is question number 8. Differentiate between striated, unstriated and cardiac muscles on the basis of their structure and site or location in the body. Very, very important. Striated, unstriated and cardiac muscles are three type of muscle tissues. Their different characteristics are as follows. Simply aap kya karoge, isko tabular form pe doge. Character, striated muscles, unstriated muscles and cardiac muscle. Uske baad hum log kya karoge, first aap kya doge, shape of cells. So in the case of striated muscle, what is this? Cells are long, cylindrical, non-tapering and unbranched. And in the case of unstriated muscles, cells are long with tapering end that is spindle shaped and unbranched. And in cardiac muscles, the cells are non-tapering, cylindrical and branched. So first hum discuss kar rahe about shape. So striated muscle ka kaisa hota hai? Jo cells kaise hote hai? Long hote hai. Cylindrical hote, elongated hote. Okay, the non-tapering होते, unbranched होते, आपको क्या करना है? सारे जितने भी muscles हैं उनका characteristics बहुत ही अच्छे से याद करना है. Second क्या है आपका unstriated muscle? Second है आपका unstriated muscle. तो unstriated muscle में जो shape है वो कैसा होता है? Elongated होता है, spindle shaped cells है with pointed ends. And the last one is cardiac muscle. So cardiac muscle में जो cell का shape है वो कैसा होता है? Non tapering होता है, then cylindrical होता है and यहाँ पे branched होता है. Okay, ये आपका first point. So यहाँ पे जैसे आपको diagram दिख रहा होगा, type of muscles, first है आपका cardiac muscle, skeletal muscle and cardiac muscle. तो हम लोग यहाँ पे जैसे diagram के through में अभी हम लोग समझेंगे कौन सा कहाँ पे present होता है. तो first आपको दिख रहा होगा cardiac muscle. तो जो cardiac muscle cells है वो कहाँ पे होता है located? They are located in the walls of the heart. हमने previously ये discuss किया था. Second है आपका skeletal muscle, वो कहाँ पे होता है? Bones पे चिपका होता है. Last है आपका smooth muscle. तो जो smooth muscle fibers है वो कहाँ पे located होता है? इसको location क्या है? In the walls of hollow visceral organs such as liver, pancreas and intestines. So next character क्या है? About nucleus. तो striated muscles पे कैसा होता है nucleus? Many nuclei, that is multinucleated, which are situated towards the periphery of muscle fiber. Next about unstriated muscle. The cells have only one nucleus, that is uninucleated, situated in the center. And the last one is cardiac muscle. Each cell contains one or two nuclei situated in the center. So, अगर हम लोग अभी nucleus का बात करें, तो in the case of striated muscle, that is skeletal muscle में क्या होता है? जो multinucleated होता है, that is more than one nucleus इस पे present होता है.
ठीक है, उसका सिचुएशन कहाँ पे होता है, टूवर्ड्स द पेरीफेरी ऑफ मसल फाइबर. आपको लोकेशन जानना बहुत इंपॉर्टेंट है. देन है आपका अनस्ट्राइडेड मसल, दैट इज उसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्मूथ मसल भी बोलते हैं. तो इस पर क्या होता है, सिर्फ वन न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, इसलिए इसको क्या बोला जाता है, यूनि न्यूक्लिएटेड. एंड वो कहाँ पे सिचुएटेड है, एट द सेंटर. सिमिलरली जो कार्डियक मसल है वो क्या हो, हर एक सेल में क्या होता है, ईच सेल कंटेन्स वन और टू न्यूक्लिया जो कहाँ पे सिचुएटेड होता है, इन द सेंटर. एंड द नेक्स्ट कैरेक्टर इज अबाउट स्ट्राइशन. इन द केस ऑफ स्ट्राइडेड मसल्स ट्रांसवर्स ऑल्टरनेट, लाइट एंड डार्क बैंड्स आर प्रेजेंट. इन द केस ऑफ अनस्ट्राइडेड मसल स्ट्राइशंस और स्ट्रिप्स आर एब्सेंट. एंड इन द केस ऑफ कार्डियक मसल सेल्स हैव फेंट स्ट्राइशन. सो अभी हम लोग क्या डिस्कस कर रहे हैं अबाउट स्ट्राइशन. सो स्केलेटल मसल दैट इज स्ट्राइडेड मसल में क्या होता है, ट्रांसवर्सली स्ट्राइडेड होता है. ठीक है, यानी जो बैंड से, जो लाइट एंड डार्क बैंड से वो प्रेजेंट होता है. इन द केस ऑफ अनस्ट्राइडेड मसल दैट इज स्मूथ मसल में क्या होता है, वो अनस्ट्राइडेड होता है यानी एब्सेंट होता है. ओके, एंड इन द केस ऑफ कार्डियक मसल कैसा होता है, वो भी स्ट्राइशन होता है पर वो थोड़ा सा कम विजिबल होता है. नेक्स्ट इज मोड ऑफ कंट्रैक्शन. सो इन द केस ऑफ स्ट्राइडेड मसल वॉलेंटरी कंट्रैक्ट रैपिडली बट सून अंडर गो फैटिक. एंड द सेकेंड वन दैट इज इन द केस ऑफ अनस्ट्राइडेड मसल इनवॉलेंटरी नॉट एट आवर विल कंट्रैक्ट कंपेरेटिवली शो बट डू नॉट फैटिक. ओके, एंड इन कार्डिक मसल इनवॉलेंटरी रिदमिकली कंट्रैक्ट एंड रिलैक्स थ्रू आउट लाइफ विदाउट फैटिक अंडर नॉर्मल कंडीशन. जो हमने क्या देखा था, हार्ट का केस में हमने देखा था. तो जैसे हम लोग किसका भी बात कर रहे हैं अबाउट वॉलेंटरी, तो देखो ओनली जो स्केलेटल मसल वो है वॉलेंटरी, यानी उसको हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं. बट जो स्मूथ मसल है, फिर कार्डियक मसल, वो कैसा होता है, इनवॉलेंटरी होता है, उसको हम लोग कंट्रोल नहीं कर सकते. एंड द लास्ट वन इज एग्जांपल ऑफ लोकेशन, यानी लोकेशन कहाँ पे है. फर्स्ट आपका स्केलेटल मसल, यानी वो कहाँ पे प्रेजेंट होता है, हैंड्स पे प्रेजेंट होता है, लेग्स पे प्रेजेंट होता है. एंड अदर स्केलेटल मसल, यानी वो अटैच होता है स्केलेटन से, इसलिए उसको क्या बोला जाता है, स्केलेटल मसल बोला जाता है. नेक्स्ट इज अनस्ट्राइडेड मसल, वो कहाँ पे प्रेजेंट होता है, स्टोमक वॉल, इंटेस्टाइन, देन यूरेटर, ब्रोंका, यहाँ पे प्रेजेंट होता है. ठीक है, एंड लास्ट वन इज कार्डियक मसल, वो हमने पहले भी डिस्कस कर लिया, कहाँ पे प्रेजेंट होता है, इन द हार्ट. सो नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 9, ड्रॉ अ लेवल डायग्राम ऑफ न्यूरॉन. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आपको क्या करना है, एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक से बहुत ही अच्छे से इसको याद करना है. सो ये क्या है आपका न्यूक्लियस, दिस वन. ओके, देन ये है आपका डेंड्राइट, देन दिस पार्ट इज कॉल्ड अ सेल बॉडी, ये है आपका एक्सॉन, एंड ये है आपका नर्व एंडिंग. सो नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 10, नेम द फॉलोइंग फर्स्ट पार्ट, टिश्यू दैट फॉर्म्स इनर लाइनिंग ऑफ आवर माउथ, टिश्यूज दैट कनेक्ट्स मसल टू बोन इन ह्यूमंस, टिश्यू दैट ट्रांसपोर्ट फूड इन प्लांट, टिश्यू दैट स्टोर्स फैट इन आवर बॉडी, कनेक्टिव टिश्यू विद द फ्लूइड मैट्रिक्स, एंड द लास्ट वन इज टिश्यू प्रेजेंट इन ब्रेन. सो फर्स्ट है आपका इनर लाइनिंग ऑफ द माउथ. तो इनर लाइनिंग ऑफ माउथ कौन सा टिश्यू बनता है, स्क्वैमस एपिथेलियम, यानी आप उसको सिंपल एपिथेलियम भी बोल सकते हो. सेकेंड क्या है आपका, टिश्यू दैट कनेक्ट मसल टू बोन इन ह्यूमन्स, तो ये कौन सा होगा आपका, टेंडन, बिकॉज मसल को बोन से कनेक्ट टेंडन करता है. थर्ड है आपका टिश्यू दैट ट्रांसपोर्ट फूड इन प्लांट, वेरी सिंपल, ये क्या क्या होगा आपका, फ्लोएम. देन थर्ड हमने देख लिया, भी फोर्थ क्या है देखो, टिश्यू दैट स्टोर्स फैट इन आवर बॉडी, वो कौन सा होता है, एडिपोज टिश्यू. ठीक है, एंड नेक्स्ट क्या है, कनेक्टिव टिश्यू, तो कनेक्टिव टिश्यू कौन सा होता है, ब्लड होता है. एंड द लास्ट वन इज टिश्यू प्रेजेंट इन ब्रेन. सो हमारे ब्रेन पे कौन सा टिश्यू प्रेजेंट होता है, नर्वस टिश्यू. सो आई होप इट्स क्लियर.